He knows exactly what he wants to do out there in the middle, and he's won us so many games. He's a legend of the game, we all know that, and he's doing a tremendous job for us, and hopefully he can continue. थैंक यू माही भाई रांची से टीम इंडिया में आने के लिए। थैंक यू माही भाई 2004 से 2020 तक हर वो दिन जब तुम मैदान पर उतरे और अपने खेल से हमारे दिलों पर उतरे। हमें तुम पर नाज है, हमें तुम पर गर्व है। थैंक यू माही भाई हमारे हर सपने को पूरा करने के लिए। थैंक यू हमें ये बताने के लिए कि अगर लक्ष्य सही हो तो हमें हराने वाला कोई नहीं। थैंक यू माही भाई हर हारे हुए मैच को तेज भाग कर जिताने के लिए। थैंक यू माही भाई उस 6 के लिए जो हिंदुस्तान के इतिहास में हमेशा जीवित रहेगा। थैंक यू हमारा बचपन हमेशा के लिए यादगार बनाने के लिए। थैंक यू धोनी भाई उस हेलीकॉप्टर शॉट के लिए जिसने उड़कर मैदान की लंबाई को छोटा बता दिया। थैंक यू माही भाई हमें यह एहसास दिलाने के लिए कि हारना जीतना बस हमारे दिमाग का एक पहलू है। जीत सोचेंगे तो जीत कर आएंगे, हार सोचेंगे तो निराश हो जाएंगे। थैंक यू माही भाई उन DRS के लिए जिन्होंने मैच के नतीजे को यूं ही पलट दिया। थैंक यू उन अंपायरों को ये बताने के लिए कि जब धोनी मैदान पर हो तो जल्दबाजी में डिसीजन नहीं देना चाहिए। थैंक यू माही भाई हमें यह सिखाने के लिए कि शांत रहकर भी हम दुनिया को अपना दीवाना बना सकते। थैंक यू माही भाई उन पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन में इंग्लिश वाली स्पीचों के लिए जो हमें समझ तो नहीं आती थी पर सुनने में वो एक संगीत जैसी लगती थी। थैंक यू धोनी हमें हर ICC ट्रॉफी जिताने के लिए। थैंक यू दादा हमें धोनी से मिलवाने के लिए। थैंक यू सचिन धोनी को आगे बढ़ाने के लिए। थैंक यू सहवाग धोनी के छक्कों पर वो बड़ी सी स्माइल देकर ताली बजाने के लिए। थैंक यू गैरी धोनी के साथ मिलकर 2011 वर्ल्ड कप जिताने के लिए। थैंक यू युवराज धोनी के साथ वो दोस्ती निभाने के लिए। थैंक यू विराट कैप्टन बनने के बाद भी धोनी को अपना कैप्टन बुलाने के लिए। थैंक यू रैना वो चेन्नई से लेकर खेलेंगे तो साथ खेलेंगे और रिटायर होंगे तो साथ रिटायर होंगे वाली दोस्ती निभाने के लिए। थैंक यू धोनी हमारे सपने को पूरा करने के लिए, पर हम मायूस हैं कि हमारे सपनों को पूरा करने वाला कल अपने सपने को खामोशी से अलविदा कहकर चला गया। माही माही करते कब ये क्रिकेट का खेल इतना बदल गया हमें तो पता ही नहीं चला। उसने कहा था जब तक फुल स्टॉप नहीं आता तब तक सेंटेंस पूरा नहीं होता, और उसने क्रिकेट को अलविदा कहकर नीली जर्सी में दिखने पर ही फुल स्टॉप लगा दिया। थैंक यू धोनी 2007 के लिए। थैंक यू धोनी 2011 के लिए। थैंक यू धोनी 2013 के लिए। थैंक यू धोनी हमें क्रिकेट का फ़ैन बनाने के लिए। थैंक यू धोनी हमें अपना फ़ैन बनाने के लिए। वी लव यू माही। थैंक यू एवरीवन। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और जुड़े रहिए आई क्रिकेट के साथ।